तो गाइस आज पार्सल में कुछ ऐसा निकल जाएगा मुझे कहीं पता नहीं था। तो देखिए गाइस आज पार्सल में क्या निकला आप लोगों को जानने के लिए चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो हे गाइस वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। तो भाई लोग आज सुबह सुबह जैसे ही उठा तो पार्सल भैया का कॉल आया, तो जल्दी से गेट वगैरह खोलने के बाद नीचे आ गए और पार्सल भैया का इंतजार करने लगे। जब तक पार्सल भाई भैया का इंतजार करें आप लोग चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइस फाइनली पार्सल वाले भैया देखिए आ रहे हैं धीरे धीरे। तो गाइस पार्सल वाले भैया आ चुके हैं, अब जल्दी से पार्सल यहीं से लेते हैं और रूम पे चलते हैं। तो पार्सल वगैरह लेने के बाद रूम पर आ गए तो देखिए सर पे एक्सल सरफ निकल गया। तो गाइस पढ़ रहे थे कुछ देर बाद तो लैपटॉप चलाने लगे। तो लैपटॉप वगैरह चलाने के बाद मिलते हैं आप लोग से न्यू ब्लॉग में। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड बाय, सी यू सून।